हेलो दोस्तों, अस्ता स्टेनो चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे राजस्थान हाई कोर्ट स्टेनोग्राफर में जो टाइपिंग स्पीड टेस्ट होता है उसमें नंबर किस फॉर्मूले के आधार पर दिए जाते हैं, कितनी स्पीड पर कितने नंबर मिलते हैं, पूरे नंबर लाने के लिए आपको कितनी स्पीड रखनी होगी। अगर आप सही जानकारी चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, बीच में स्किप ना करें। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी के। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस फॉर्मूले के आधार पर राजस्थान हाई कोर्ट स्टेनोग्राफर में स्पीड टेस्ट में आपको नंबर दिए जाएंगे। फॉर्मूला है 20/8000 kdph, गुणा में करना है नेट स्पीड। नेट स्पीड होनी चाहिए kdph में। kdph का मतलब देखिए क्या होता है। kdph का मतलब है की डिप्रेशन पर ओवर, यानी 1 घंटे में आपने कितनी की डिप्रेस की है। 5 बार की डिप्रेस करते हैं तो 1 वर्ड माना जाता है। इसी प्रकार 8000 kdph यानी कि 1 घंटे में हम 8000 की डिप्रेस करते हैं तो ये 26.66 वर्ड पर मिनट के बराबर हो जाएगी। राजस्थान हाई कोर्ट स्टेनोग्राफर के नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा हुआ है कि 8000 kdph स्पीड होनी जरूरी है। इससे कम होने पर आपको फेल कर दिया जाएगा। यानी कि 8000 kdph होनी चाहिए आपकी स्पीड, या यूं कहें कि 26.66 WPM आपकी स्पीड होनी चाहिए। यानी कि एक हम सरल फॉर्मूला तैयार करते हैं। ये फॉर्मूला थोड़ा जटिल है क्योंकि इसमें kdph में आपको अपनी स्पीड रखनी होती है। थोड़ा सा हम चेंज करते हैं। इसमें बट्टे में आप देख सकते हैं 8000 kdph है। 8000 kdph के जगह हम लिख सकते हैं 26.66 WPM, क्योंकि 8000 kdph 26.66 WPM के बराबर है। अब याद रखें, आपने बट्टे में क्या लिखा है 26.66 WPM, तो गुणा में ही आपको WPM करना होगा। यानी कि आपकी जो नेट स्पीड है उसे WPM में आप इधर रख सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा फॉर्मूला नया तैयार हो चुका है। अब इसमें आप अपनी स्पीड रखिए और अपने नंबर निकालिए। इधर हमने कुछ मान रखे हैं। 26.66 WPM की अगर आपकी स्पीड है तो आपके 20 नंबर आएंगे और आप केवल पास हो जाएंगे। लेकिन कंपटीशन में टक्कर देने के लिए आपको अपनी स्पीड बढ़ानी होगी। अगर आपकी स्पीड 30 है तो आपके नंबर 22.50 आएंगे। अगर आपकी स्पीड 35 WPM है तो आपके नंबर आएंगे 26.25। अगर आपकी स्पीड 40 WPM है तो आपके नंबर 30 आएंगे। 50 WPM आपकी स्पीड है तो आपके नंबर 37.50 आएंगे। 60 WPM आपकी स्पीड है तो नंबर आएंगे 45.01। 66 WPM स्पीड है तो आपके नंबर आएंगे 49.51। यदि आपको पूरे में से पूरे नंबर लाने हैं तो आपकी स्पीड होनी चाहिए 66.66 WPM, तो आपके पूरे में से पूरे नंबर आएंगे। याद रखिए, अगर 66.66 WPM से ऊपर आपकी स्पीड आती है तो इससे ऊपर वाली स्पीड के सभी के नंबर पूरे में से पूरे आएंगे। इसमें एक्यूरेसी के बारे में कुछ कहा नहीं गया है, इसलिए एक्यूरेसी के नंबर नहीं काटे जाएंगे। आपको अपनी स्पीड 66.66 से ऊपर रखनी है, तभी आपको पूरे में से पूरे नंबर मिलेंगे। और अगर आप कंपटीशन में अच्छी टक्कर देना चाहते हैं तो आप सबको अपनी स्पीड 50 से ऊपर तो रखनी ही होगी, तब जाके आपके 37 से ऊपर नंबर आएंगे। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।